भैया वो रूम मिल जाएगा क्या? तुम्हें किस लिए रूम चाहिए? वो एक स्कूल का प्रोजेक्ट था ना, वो कंप्लीट करना था। ऐसी कौन सी पढ़ाई है तुम्हारी जो घर पे नहीं हो पा रही, तुमको रूम चाहिए, वो भी होटल का? हाँ भैया, हो सकता है, लेकिन वो घर पे थोड़ा काम चल रहा है ना, तो इस वजह से होटल रूम लेना पड़ रहा है। अच्छा ठीक है, आईडी है? और इनकी आईडी? उनके पास आईडी नहीं है। सॉरी भाई, रूम नहीं मिल पाएगा। भैया ज़्यादा पैसे देके काम हो सकता है क्या? नहीं नहीं, पैसे की कोई बात नहीं है, उनकी आईडी नहीं है इसलिए हम रूम नहीं दे सकता। जा सकते हो तुम। चल आकृति, चलते हैं। ए सुनो, यहाँ आओ। कितनी देर के लिए चाहिए तुम्हें रूम? भैया बस 2 घंटे के लिए चाहिए। 2 घंटे? आईडी लो। तो पैसे लो। सेकंड फ्लोर पे चले जाओ, 205 में। चाबी उसमें दरवाजे में लगी हुई। वाह यार विंदे, ये तो हमारे घर से भी अच्छा है। हाँ। अरे देख ना, गद्दा कितना मस्त है। पर यहाँ पे कोई आएगा तो नहीं ना? अरे नहीं नहीं, यहाँ पर कोई नहीं आएगा। यहाँ पर हम और तुम कुछ भी कर सकते हैं। पर देख ले, किसी को पता ना चले। अरे नहीं नहीं, मेरा एक दोस्त है विपिन, वो अपनी गर्लफ्रेंड को ना ऐसे ही होटल में लेके जाता है। आज तक उसे कुछ नहीं हुआ, तो हमें क्या होगा? अच्छा, मैं बैग रख दूं क्या? हाँ हाँ, रख दे वहीं। अरे थोड़ा पास आ ना, अब तो हम लोग गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड हो गए हैं ना। अच्छा सुनना, मैंने जो तुझे रात में वीडियो भेजी थी, वो कैसी थी, देखी तूने? हाँ देखी तो थी, बहुत अच्छी थी, लेकिन मुझे शर्म बहुत आ रही थी। अच्छा मेरे पास ऐसी और वीडियोस हैं, देखेगी? नहीं नहीं, वो तो अकेले में देखी जाती है, मैं अभी क्यों देखूं? अच्छा छोड़, मेरे पास एक चीज है, पहले तू आग बंद कर। क्यों? अरे बंद तो करना। टेंटेड है, अब आंखें खोल अपनी। ये क्या है? ये बियर है, तुझे पता होगा ना। मैंने बस नाम सुना है। इससे ना नशा चढ़ जाएगा, और फिर जब नशा चढ़ जाएगा तो बहुत सारी मस्ती होगी। नहीं नहीं यार, किसी को पता चल गया तो? अरे किसी को नहीं पता चलेगा, इस कमरे में तेरे और मेरे सिवा है ही कौन? पहले तू पी। अच्छा ठीक है, मैं पी लेता हूँ। अच्छा तुम जब तक इसको खत्म करो, मैं वॉशरूम होके आती हूँ। ठीक है जा। क्या चल रहा है ये सब? ये प्रोजेक्ट बन रहा है तुम्हारा? सॉरी सर, अगली बार से ऐसा कुछ नहीं होगा, हम लोग बस जा ही रहे थे। लेकिन बैठो यहाँ चुपचाप, बोला ना बैठो। अच्छा मुझे तुम दोनों ये बताओ, यहाँ पे आने का प्लान किसका था? सर दोनों का। प्यार करते एक दूसरे से? हाँ सर, हम दोनों का प्लान था। किसने सिखाया तुम्हें ये सब? सर मुझे मेरे दोस्तों ने सिखाया है। और बेटा तुमको? सर इंटरनेट से सीखा। और तेरे दोस्तों ने कहां से सीखा होगा? सर
वो उन्होंने भी इंटरनेट से ही सीखा। बेटा इसे प्यार करना नहीं कहते हैं, और जहाँ प्यार होता है वहाँ ये सब चीजें नहीं होती हैं। और वैसे भी तुम दोनों की तो उम्र अभी बहुत छोटी है, ये चीजें तो शादी के बाद होती हैं। और जिन गंदी वीडियोज को तुमने देखकर ये सीखा है, तुमको पता है ये सब कैसे बनाई जाती हैं? और जो लड़कियां ऐसी वीडियोज बनाती हैं उनको ये सब करने से पहले ड्रग्स दिया जाता है, और उनकी ऐसी ऐसी जगह पे कोकेन घुसाया जाता है जिसका तुम लोग अंदाजा भी नहीं लगा सकते हो। और जब इन वीडियोज का शूट होता है, अगर एक बार स्टार्ट हो गया, जब तक शूट कंप्लीट नहीं हो जाएगा तब तक इनको छोड़ा नहीं जाता है, फिर चाहे इनको कितनी ही चोट क्यों न लगे और कितनी ही तकलीफ क्यों ना हो। और ऐसी वीडियोज, गंदी वीडियोज को एक हिसाब से रेप ही माना जाता है। ये है इन वीडियोज का सच, जिन वीडियोज से तुमने ये सब सीखा है। और तुम्हारी तरह लाखों बच्चे ऐसी वीडियोज देखकर बहुत कुछ सीखते हैं, और तुम्हारी तरह होटल भी आते हैं, बाद में पकड़े जाते हैं। देखो मैं मानता हूँ कि तुम्हारी उम्र बहुत कच्ची है, और तुम्हारे लिए ये सब कुछ बहुत नया है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है तुम्हारे लिए। इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि तुम ये सब कुछ करने लग जाओगे। अभी तुम दोनों इस चीज के लिए बहुत ज्यादा छोटे हो, और अगर तुम्हें प्यार जताना ही है कि तुम एक दूसरे से प्यार करते हो, तो एक दूसरे की पढ़ाई में मदद करो, एक दूसरे के कुछ बनने में मदद करो। ये प्यार है। और बेटा तुम एक बात बताओ, तुम यहाँ पर आई हो, तुम्हारे घर पर पता है किसी को? नहीं सर। और तुम्हारे घर पर? अब तुम दोनों खुद सोचो, अगर सच में ये काम अच्छा होता तो तुम अपने घर वालों से क्यों छिपाते? और हाँ, तुम दोनों सच में अगर एक दूसरे से प्यार करते हो तो आगे से ऐसी कोई गलती दोबारा मत करना, और बड़े होकर शादी जरूर करना इससे। और तब तक इसके शरीर को मंदिर समझना और इसके शरीर की हिफाजत करना। जाओ अब घर। थैंक यू सर। थैंक यू सर।